अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप यू ऑल आर डूइंग फाइन। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपनी टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। उसका एक शॉर्टकट मेथड है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आपने क्या करना है, आपने लिखना है इज इक्वल टू रेंट डॉट ओल्ड 1,1। ये लिखने के बाद आपने एंटर की को प्रेस कर देना है। जब आप प्रेस करेंगे आपके सामने एक छोटा सा सेंटेंस शो हो जाएगा। आप अगर इसको गौर से देखें ना, तो इसमें ए से लेकर जी तक हर लेटर मौजूद है। इस सेंटेंस को बार बार लिखने से, बार बार प्रैक्टिस करने से आपकी टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव हो सकती है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच।